हेलो फ्रेंड्स, अभी देखो बारिश ऐसा सीज़न ऐसा हो गया है ना, उसमें मुझे खांसी सर्दी हो गया। तो अभी जो मैंने उकाड़ा बना के पिया ना, उससे मुझे बहुत फ़र्क है। अभी मैं बोल पा रही हूँ, तो वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। ये देखिए, मैंने पहले गर्म पानी रखा, उसमें थोड़ा तुलसी का पत्ता डाला है। देखो, अभी ये ग्रीन चाय है, वो उसको वॉश करके वो डालती हूँ। इसको उबाल के मैं दिन में 3 बार ये पानी पीती हूँ, तो मुझे बहुत फ़र्क पड़ गया है। अभी ये लौंग है, लविंग, 3-4 लविंग, ज़्यादा तीखा भी नहीं हो जाए वैसा। ये काला मरी पाउडर है। और अभी थोड़ा उबलेगा ना, उबलने के बाद में थोड़ा संचर पाउडर, ब्लैक सॉल्ट, वो डाल दूंगी। लास्ट में मैं नींबू थोड़ा निचोड़ के पीऊँगी, तो उससे मुझे बहुत फ़ायदा हुआ। तो मैं चाहती हूँ आप लोग को भी फ़ायदा हो, इसलिए मैंने आपके साथ ये शेयर किया। थैंक यू फॉर वॉचिंग। ये देखो, अभी अच्छा सा उबल गया है। अभी ये संचर पाउडर थोड़ा, जब भी मुझे पीना है ना, तभी मैं उसमें संचर और नींबू डालती हूँ, पहले से डाल के नहीं रखते। थोड़ा नींबू, अभी ये थोड़ा छान के इसमें डाल के थोड़ा गुनगुना पीना है। देखिए, अभी छान के ले लिया। अभी ये थोड़ा गुनगुना हो जाए फिर पीना है। और आज ऐसा सोचा नहीं था मैं वीडियो बनाऊंगी, तो कैसा भी किचन है, मैं कुछ क्लीन ये करके नहीं, लेकिन बनाया। देखो, मेरा आवाज़ से भी पता चलता होगा थोड़ा सर्दी है, तो इससे मुझे आराम मिला अभी, और आराम मिलेगा। और अगर आपको अच्छा लगे होम रेमेडी, तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।